नेक्स्ट देखिए, हमारे दो नाड़ियाँ होती हैं, एक चंद्र नाड़ी, एक सूर्य नाड़ी। दिस इज सूर्य नाड़ी, राइट साइड सूर्य नाड़ी, लेफ्ट साइड चंद्र नाड़ी। तो जब भी आपको लगे कि आपको कोल्ड, कफ, इस तरह के साइनस वगैरह की प्रॉब्लम हो रही है, तो आप आपकी सूर्य नाड़ी को जागृत करेंगे। यानी आप अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल को बंद करके और राइट नॉस्ट्रिल से आप अपनी ब्रीथ को इन आउट करेंगे। इन करेंगे राइट से, आउट करेंगे लेफ्ट से। कैसे? लॉक कीजिए फ्यू सेकंड्स के लिए, अनदर साइड से आउट। बहुत स्लोली आउट करना है। देन अगेन इस तरफ से बंद करके अपनी चंद्र नाड़ी को बंद कीजिए, सूर्य नाड़ी को फिर से जागृत करेंगे। बस आपको यही करना है। इनहेल सिर्फ सूर्य नाड़ी से करना है, यानी कि राइट साइड से करना है। बहुत जल्दी आपका साइनस, आपकी कोल्ड, कफ ठीक हो जाएगी।